थक गए हो तो थकन छोड़ के जा सकते हो। तुम मुझे वाक़ियतन छोड़ के जा सकते हो। हम दरख्तों को कहाँ आता है हिजरत करना। हम दरख्तों को कहाँ आता है हिजरत करना। तुम परिंदे हो वतन छोड़ के जा सकते हो। तुमसे बातों में होता हूँ कुछ इस तरह मगन। तुमसे बातों में होता हूँ कुछ इस तरह मगन। मुझको बातों में मगन छोड़ के जा सकते हो। ऐसे आ सकते हो जैसे कोई खुशबू आए और जाने को घुटन छोड़ के जा सकते हो।